आप लोगों को बोला था खेमू भैया से पूछूंगा डीजी कितना में लिए, डीजी बोलता हूँ सॉरी माजदा, तो पूछता हूँ तो बन रहे वीडियो में। तो माजदा कितना में लिए? माजदा मेरे सर हम लोग का लैपटॉप चालू हो रहा है, चौथा लैपटॉप है अपना, चौथा जादू है, समझ रहे हो ना? जादू चौथा लैपटॉप। हम लोग का लैपटॉप का क्वालिटी देखो। हम लोग का फर्स्ट गाना, दूसरा विजय वाला गाना लगाते हैं। हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है फिर से हमारे एक न्यू ब्लॉग में। तो बहुत दिनों बाद आज ब्लॉग बना रहे हैं। हमारे पास आए खेमू भैया, तो उनसे पूछेंगे उनका माजदा का पूरा हाल चाल कि कितना में लिए, कितना पड़ा। इधर खेमू भैया का माजदा पड़ा है, पूछेंगे। तो बने रही वीडियो में, आप लोग को दिखाते हैं। अभी खेमू भैया लाए हैं अपना सामान, तो यहीं चेक करेंगे साहिल के घर के पास। बोलेगी तो तुम्हारे घर के पास करके देखते हैं एक आध बार कैसा बजता है कैसा नहीं। चलो आप लोग भी सुनाएंगे साउंड चेक। तो बन रहे वीडियो में। उधर अंदर में कुछ कर रहे हैं, दिखा रहा हूँ आप लोग को। तो अभी खेमू भैया लोग गए हैं खाना पीना खाने के लिए साहिल के यहाँ। बोले खा पी के आते हैं, उसके बाद फिर काम करेंगे। तब से हम लोग कर लेते हैं, जितना काम करना है उतना। थोड़ा सपोर्ट दिखाना, क्योंकि बहुत दिन बाद वीडियो बना रहा हूँ, क्या करते हैं क्या नहीं। इधर पूरा सामान पड़ा है, और इधर पूरा स्पीकर और इधर पूरा मशीन। इधर खेमू भैया का पूरा मशीन पड़ा है, उनका उधर माजदा है, उसी में पूरा सामान है। पूरा लाए थे स्पीकर और बेस उस। बाकी इधर हम लोग का पूरा खोल दिए हैं। आप सभी को पता होगा, हम लोग यहीं पर साउंड चेक करते हैं। अक्सर वाले भैया आए थे तो यहीं पर किए थे उनका भी, और यहीं पर करते हैं खेम भैया का भी। देख रहे नीचे पूरा क्या कर दिया है नीचे। अरे गंदा मत हो, इसका कपड़ा है, कपड़ा लगा दिए हैं नीचे, गंदा मत हो। इसका मतलब जो मेट है ना उसमें ब्लैक पहना हो, देख सकते हैं। मतलब क्या करेगा, गर्मी में ब्लैक ना पहनेगा। 8 ठो लेके जाएंगे, बहुत ज़्यादा धूप है, देख रहे हो ना। आ जाएंगे। बाकी इधर बिना जाली का चेक करेंगे। हम लोग के डब्बा में खेमू भैया का स्पीकर लगा है, उसी में चेक करेंगे। मेरा वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट में बताओ। अगर अच्छा लग रहा होगा तो लाइक भी करना और सब्सक्राइब भी करना। 6 लोग लेके आए, एक ही बार में 3 ठो आ गया, और दिमाग खराब एक ही बार में हो गया। और अभी बचा है हम लोग का 5 ठो। बहुत ज़्यादा धूप है, देख रहे हो ना। टाइम बहुत, कितना टाइम हो रहा है? टाइम दिखा टाइम कितना हो रहा है? फोन फूट गया गाइस मेरा, 11:25। टाइम देखो 11:25 हो रहा है। फोन देखो फूट गया, पटक दिया था कल आस्की के चक्कर में। आस्की के चक्कर में नहीं, गुप्ता के चक्कर में पटक दिया था फोन को। 4 ठो वहाँ लग गया है, केडी लोग लगा रहे हैं 4 ठो को। बाकी यहाँ पर 4 ठो उतार रहे हैं। इन लोग स्पीकर चेंज करेंगे। ये वाला, इसमें जो स्पीकर है ना, वो हम लोग वाले डब्बा में लगाएंगे, इसमें खाली डब्बा में। इधर 2 ठो उतार लिए हैं, मतलब उतारने का मतलब नीचे ले आए हैं, मत समझना देहाती वाला बात। एक ठोर बचा है, उसको लेके आते हैं। केडी कितना धूप है? दिमाग खराब हो गया भाई, बहुत ज़्यादा धूप है ना। इसको दिखाना कितना ब्राइटनेस बढ़ा के रखा है, दिख भी नहीं रहा है, बहुत ज़्यादा धूप है। उसको देख कैसे कर रहा है वो। देखो धूप की वजह से पूरा आँख मुँह धो रहा है, इतना ज़्यादा गर्मी है। स्पीकर खुल गया है, उधर स्पीकर रख दिए हैं साइड में, वहाँ देख। इधर हमारे वाले डब्बा में हम लगाते हैं स्पीकर को। कहाँ का स्पीकर? ये वाला है ना। इधर स्पीकर का नाम मत देखो। चलो कसो जल्दी। पूरा बेस को लेके आ रहे हैं। इधर हम लोग 2 ठो को ले आए हैं, 4 लोग। बाकी इधर लग गया है, 60 हो गया। एक ठोर कस रहे हैं, फिर उसके बाद ला रहे हैं। काहे ना आलू बे तेरे को, तू ही ना लेबर है हम लोग का। हम लोग लेबर गिरी थोड़ा ना करते हैं। बता छोटू, मत ना बोल भाई, जाए ब्लॉग में लेकिन बोल देता जब ब्लॉग बंद करता फिर बोलना, ठीक ना। इतना ही से कंसोल रहता, यहीं से चलाते हैं इसे करके। बेस को खड़ा किए थे, उसको भी पट कर दिए हैं। कारण बताओ उसका। मेरे को नहीं पता काहे किए हैं। पूरा 8 को पूरा पट करेंगे ऊपर में। राज की बात उसको बताई नहीं जाती। हाँ, और कुछ स्पीकर पर अलग लग रहा था।
हाँ। बाकी चलते हैं, टाप उप लेके आते हैं। 8 गो बेस लोड हो गया और टाप लोड कर रहे हैं। अभी एक तो किए हैं, एक और करेंगे। इधर मशीन भी ले आए हैं, फिर उसके बाद करेंगे साउंड चेक। तब तक बने रहे वीडियो में। और अभी वायरिंग वायरिंग करेंगे। उधर और मशीन ला रहे हैं। इधर मशीन वशीन पूरा लोड हो गया है। इधर वायरिंग हो गया है, बाकी इधर कर रहे हैं मशीन वशीन वायरिंग। उसके बाद करते हैं साउंड चेक। साउंड चेक स्टार्ट हो। खड़ी मेरी थाने दे विच बदले दे मैं दो लाइना नी मैं 2 टो टॉप लगाए थे, उसका तो साउंड चेक सुने। कमेंट बताओ कैसा लगा। बेस तो बहुत हार्ड आ रहा है। अब लगाते हैं 4 टो टॉप, अब पता चलेगा और अच्छे से। मेहनत करना पड़ता है रात भर, मेहनत करना पड़ता है रात भर। साला पसीना निकल जाता है और दिल भी बहुत जलता है। मेहनत करना पड़ता है रात भर, साला पसीना चल जाता है और दिल भी जलता है। यूँ ही नहीं फेमस है साहिल भाई, किसी से भी जाके पूछ लेना। अभी सिर्फ सूरजपुर तक था, लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि सब बोलेंगे कि पूरे छत्तीसगढ़ में साहिल भाई का नाम चलता है। साउंड चेक 4 टॉप में। सारे दुख भूल जाता हूँ। तू ही जगदाता है, तू ही विश्व विधाता है, तू ही सबसे पहले आता है। जाना उस रास्ते पे जो पब्लिक देखो साउंड चेक सुनने के लिए कितने लोग आए हैं। लैपटॉप 2 थो, दोनों में चेक कर रहे हैं। निकलेगा बोलना मैं अभी 2 ठो निकलेगा। दो छोटा मोटा मेरा हाथ निकला नहीं, जानते हो ना जादू। इधर वाला भूचाल इधर देख रहे हो ना, मेडी भाई इसी का गाना लग रहा है पूरा। मेरा वाला भी जादू निकलेगा, समझ रहे हो ना। लास्ट में हाँ, लास्ट में। कमेंट में बताना साउंड चेक कैसा लग रहा है। फिर से लैपटॉप चेंज, इस बार तीसरा लैपटॉप ला रहे हैं, ले आए हैं मतलब। देखो 3 ठो लैपटॉप। पहला जादू है, दूसरा जादू है, तीसरा जादू, समझ रहे हो ना। चौथा अभी चौथा भी आएगा, चौथा आने वाला है यहाँ पर। ये वाला मेडी का लैपटॉप है, बाकी ये दोनों खेमो भी आ गए। के लैपटॉप सब साउंड चेक सुनो। तीसरा जादू, तीसरा जादू। तीसरा जादू है, पूरे जाते जाते हम लोग के पास।
और हम लोग का लैपटॉप चालू हो रहा है, चौथा लैपटॉप। ये अपना चौथा जादू है, समझ रहे हो ना? जादू। चार लैपटॉप देखो सामने पूरा जादू है। सबसे छोटा लिखा थे लेकिन जान तरह धमाका थाईलैंड से आए बाबू, आइलैंड से। हम लोग का लैपटॉप का क्वालिटी देखो। हम लोग का फर्स्ट गाना, दूसरा विजय वाला गाना लगाते हैं। frequencies. DJ. तो कमेंट बताओ आप लोग को साउंड चेक कैसा लगा और बताना कितना मज़ा आया। अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट भी करना। तो मैं आप लोगों को बोला था खेमू भैया से पूछूंगा डीजी कितना में लिए, डीजी बोलता हूँ सॉरी माजदा, तो पूछता हूँ। तो बन रहे वीडियो में एडी साउंड चेक कैसा लगा तू बता। अरे भैया लोग पूछिए ना, बताइए भैया कैसा लगा खेमू भैया, आप बताइए। अच्छा लगा भैया, आज थोड़ा सा अलग टाइप का फील आ रहा था। अरे आपसे ये पूछना चाहता था ये माजदा कितना में लिए। माजदा मेरे को 8.5 लाख पड़ा। 8.5 लाख। हाँ हाँ ठीक है, बताने के लिए धन्यवाद। मेरी भैया साउंड चेक कैसा लगा बताइए ना। बहुत अच्छा लगा, बहुत खतरनाक। आप ही का पूरा गाना बज रहा था, आपका गाना बहुत हार्ड बज रहा था। कैसे हम लोग गाना बता रहा हूँ, बेटी उधर उधर से कॉल में बात करते रहे, गाना खोज रहा हूँ, उसका गाना जुगाड़ कर रहा हूँ। मतलब यही तो बिजनेस है, यही तो बिजनेस है हम लोग का लाइफ टाइम। पैसा वैसा तो नहीं लेता है ना, गाना उना देता है तो। फ्री में गाना कोई नहीं देता है, बाकी तो काज इधर आपने पीछे साइड रखते हैं, देख रहे हैं। तो ठीक है, मिलते हैं अब नेक्स्ट व्लॉग में। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।